बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम करती हूँ अपने चैनल देसी किचन विद सईदा में। आज मैं आपके सामने बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि है ड्रिंक रोज़ों के हवाले से। ये हम बनाएंगे गन्ने का जूस गन्ने के बगैर। इसके लिए हमें जो जो चीज़ें ज़रूरत हैं, ये गुड़ है, इसको मैंने पीस लिया है, ये छोटा छोटा कर लिया। और इसके लिए हमें पुदीने की पत्तियों की ज़रूरत है, इतनी पत्तियों। और काला नमक टीस्पून, और ये 1.5 चम्मच है इसके नींबू की रस। और ये अदरक का है 1 चम्मच। ये इसके लिए ये 3 क्यूब्स हैं आइस के। और ये 1 पानी का जाएगा। और ये जो रोज़ों में हम खाते हैं, पकौड़े खाते हैं, हमारा मैदा गर्म हो जाता है, इसके लिए ये बहुत ठंडक पहुंचाता है। और एलर्जी हो जाती है जिस्म पे, उसके लिए बहुत अच्छी है। और मैदा ठंडा रखता है, ये बहुत अच्छा है। आप भी बनाना, और रोज़ों में बहुत ये फ़ायदेमंद है। हाँ जी, अब रेसिपी शुरू करते हैं। ये हम डालेंगे गुड़ और पुदीना, अदरक, और इसमें डालेंगे पानी। अब इसको करेंगे ग्राइंड, और नींबू का रस जो तो नमक के बाद में डालेंगे। अब इसको ग्राइंड कर लेंगे। ये मैंने ड्रिंक ऐसे ग्राइंड कर लिए। और अब इसको छानूंगी छाननी में ऐसे रख कर, क्योंकि इसमें पुदीने की पत्तियाँ और जो अदरक के पीस हैं वो ना आए, क्योंकि गले में फिर खराश होती है। ऐसे करके ये नींबू भी, ये मेरा फ्रीज़ हुआ था, ये ऐसे डाल दूंगी इसका साथ ही। इसको मैंने छलनी से छान लिया है। अब हमारा ये गन्ने का ड्रिंक बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसको डालेंगे सर्व करने के लिए। ये मेहमान आ जाएं या रोज़ों में बहुत अच्छा है, सेहत के लिए भी बहुत मुफीद है। आप भी बनाया करें, ये रोज़ों के लिए तो बहुत अच्छा है। क्यूब डाल रही हूँ, बहुत मज़े का बना है माशाल्लाह। और ये नमक, काला नमक, ये काले नमक से बहुत टेस्टी बनता है। आप भी बनाना, और मेरे तरीके से कमेंट्स में बताना ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। बहुत सेहत के लिए मुफीद है। और लाइक शेयर ज़रूर करना, और कमेंट्स में बताना, और बेल को भी प्रेस करना। और दुआओं में हमें याद रखा करो। अल्लाह ताला आपको भी ज़िंदगी दराज दे, अल्लाह ताला खुश रखने। और दुआओं के साथ करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।